ये मेरा बागड़ बिल्ला मुझे कितना इग्नोर करता है, अब देख लो। मैं ये बहुत टाइम से कर रहा हूँ, लेकिन बस देख रहा है, आएगा नहीं यहाँ पे। तो तू क्या चाहता है कि तेरे पास आके नागिन डांस करूं मैं भेंचोद? अपने टशन में बैठे सिकंदर को तू मामूली बंदर समझ रहा है? आदर सम्मान छोड़ के चुटकी बजा के बुलाएगा तो लपड़ ऐसा बजाऊंगा कि पूरे घर में डीजे माफिक बजेगा और हर 2 कदम पे मूतता फिरेगा मादर चोद।